हाउ टू फिक्स नो साउंड ऑन डेल्टा एमुलेटर इन आईफोन। अगर आप आईफोन के अंदर डेटा एमुलेटर चला रहे हैं, अगर आपको साउंड नहीं आ रहा है, तो आज मैं आपको बताने वाला हूं कैसे आप इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं, कैसे डेल्टा एमुलेटर का जो है साउंड ला सकते हैं। अगर आप बात करते हैं इसके साउंड के लाने की, तो सबसे पहले क्या करना है, आपको अपने आईफोन को अपडेटेड रखना है और आपका जो ऐप भी है वो दोबारा से इंस्टॉल करके फिर से आपको रखना है। फिर आपको अपने सेटिंग्स में जाना है। सेटिंग्स पर जाने के बाद फ्रेंड्स आपको नीचे तरफ स्क्रॉल कर लेना है और एसेसिबिलिटी में आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है। जैसे आप एसेसिबिलिटी में आप क्लिक करते हैं, फिर आपको नीचे तरफ चले जाना है और यहाँ पर एक ऑप्शन दिखेगा साउंड रिकॉग्निशन का, इस पर आपको क्लिक कर देना है। साउंड रिकॉग्निशन पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो ये ऑप्शन आपको ओपन हो जाएगा और यहाँ पर साउंड रिकॉग्निशन का ऑप्शन ओपन रहेगा। इसको जो इनेबल है इसको आपको कर देना है डिसेबल। फिर से आपको इसको कट कर देना है। कट करने के बाद फ्रेंड्स आपको अपने एमुलेटर गेम पे आना है और फिर से आपको गेम प्ले करना है। आप देखेंगे 100% आपका गेम का जो है वो साउंड आ जाएगा और कोई भी प्रॉब्लम उसमें नहीं आएगी। आप बहुत ईजी जो है खेल सकते हैं, कोई भी साउंड प्रॉब्लम उसमें नहीं आएगी, आपकी प्रॉब्लम 100% सॉल्व हो जाएगी। तो वीडियो में इतना फ्रेंड्स, वीडियो आपको सीखने मिला है, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को हमारे सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।